हेलो मम्माज एंड मम्माज के टीनी मिनीज, वेलकम टू हरिथ्वी बहल एंड मम्मा रॉक्स। फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, स्पेशली उन मम्माज के लिए जिन मम्माज के बच्चे इस सर्दी के मौसम में सर्दी की चपेट में आ चुके हैं। उन्हें कोल्ड कफ हो रखा है या वो लगातार बीमार रह रहे हैं। इस दौरान क्या होता है, सबसे बड़ा हेडेक मम्माज के लिए ये हो जाता है कि बच्चों को किस तरह की डाइट दें। वो कंफ्यूज हो जाती हैं कौन सा खाना दें कौन सा ना दें, क्योंकि डॉक्टर सजेस्ट करते हैं दलिया दो, दाल दो, खिचड़ी दो, लेकिन हमारे बच्चे जो है वो नाक चढ़ाते हैं इन चीज़ों से। बच्चा भी क्या करे, अगर उसका फेवरेट फूड खिचड़ी है भी तो वो कितनी बार खाएगा। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करता हुआ आज मैं आपके साथ एक डाइट चार्ट शेयर करूंगी। वो डाइट चार्ट मैं स्पेशली तब फॉलो करती हूँ जब मेरी बेटी कोल्ड कफ से पीड़ित होती है, जहाँ उसे थोड़ा सा फीवर आ रखा होता है। तो आइए जल्दी से देखते हैं ये डाइट चार्ट। फ्रेंड्स, ये जो डाइट चार्ट है वो मैंने वीकली प्लान किया है और मैंने वीक का यहाँ पे फर्स्ट डे जो है वो मंडे प्लान किया, मंडे रखा हुआ है। तो फर्स्ट डे में आप अपने बच्चे को जो ब्रेकफास्ट देंगी वो आप ब्रेड में दे सकती हैं। ब्रेड के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, आपके बच्चे को ब्रेड खाना कैसे पसंद है, जैम, सैंडविच, गार्लिक ब्रेड, जैसे आप उसे देना चाहती हैं आप दे सकती हैं। यहाँ पे मैं कहना चाहूंगी कि बच्चे का ब्रेकफास्ट ऐसा रखें जो उसका फेवरेट हो, क्योंकि अगर दिन की शुरुआत अच्छी जाएगी तो उसका पूरा दिन अच्छा होगा, इसलिए उसका ब्रेकफास्ट उसकी पसंद का ही होना चाहिए। नेक्स्ट, लंच में आप उसको दलिया प्लस दाल दे सकते हो। दलिया गुणों से भरपूर है और बच्चे मोस्टली हर बच्चे को दलिया पसंद ही होता है। हो सकता है किसी बच्चे को नमकीन दलिया पसंद हो, किसी को मीठा दलिया पसंद हो, तो उस अकॉर्डिंग आप अपने बच्चे को दलिया ऑफर कर सकते हैं। डिनर में आप उसको सूप दे सकते हैं, सिंपल बीटरूट का सूप दे सकते हैं। बीटरूट इज बेस्ट हर कंडीशन में, फीवर है, कुछ भी बीमारी है, बच्चे को बीट रूट हर कंडीशन में, हर हालत में उसके लिए बेस्ट होता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। आप बीट रूट का सूप अपने बच्चे को बना के पिला सकती हैं। नेक्स्ट डे फ्रेंड्स आ गया ट्यूसडे। ट्यूसडे को आप अपने बच्चे को बेसन का चीला बना के दे सकती हैं। उसको कैसे पसंद है, सिंपल बेसन चीला पसंद है या उसमें सब्जियां डाल के पसंद है, उस अकॉर्डिंग आप अपने बच्चे को बेसन का चीला बना के दे सकती हैं। फिर आती है इसमें लंच की बारी। लंच में आप वेजिटेबल सूप रख सकते हो, अगर वो बच्चा नॉन वेज खाता है नॉन वेज का सूप रख सकते हो। डिपेंडिंग अपॉन आपको ये पता होना चाहिए कि मेरे बच्चे को किस चीज़ से एलर्जी है। कुछ बच्चों को नॉन वेज से एलर्जी होती है, जैसे अस्थमा पेशेंट्स को एग और नॉन वेज बिल्कुल बंद किया जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। उस अकॉर्डिंग आप अपने बच्चे को सूप पिला सकते हो। मान लीजिए आपका बच्चा सूप नहीं पीता, उसे बिल्कुल नहीं पसंद, आप बहुत सारे टेंट्रम करते हैं तब भी वो सूप नहीं पीता। इस कंडीशन में आप फिंगर फूड्स का सहारा ले सकते हो, जिसमें सबसे बेस्ट है स्वीट पोटैटो चाट। सिंपल पोटैटो चाट भी दे सकते हो, लेकिन स्वीट पोटैटो चाट में ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं और बच्चे को आयरन की उस दौरान, पावर की उसको बहुत ज़रूरत होती है, जो स्वीट पोटैटो उसकी फुलफिल कर सकता है। नेक्स्ट आती है डिनर की बारी। डिनर में आप रख सकते हो मूंग दाल विद चपाती, लिक्विड फॉर्म में अपने बच्चे को दो। इस दौरान अपने बच्चे को खाना ऐसा दो जो वो अच्छे से इजीली स्वेलो कर सके, और मूंग दाल इज़ बेस्ट ऑप्शन। जब कोई बच्चा बीमार है तो आप उसको मूंग दाल प्लस चपाती दे सकते हो, लेकिन ध्यान रखें कि ये सारा जो चीज़ है सॉलिड नहीं होनी चाहिए, लिक्विड फॉर्म में ही होनी चाहिए। नेक्स्ट फ्रेंड्स जो आती है बारी वो है वेडनेसडे, थर्ड डे भी मैंने अपने बच्चे को जो ब्रेकफास्ट दिया था वो ब्रेड ही दिया था, क्योंकि इस दौरान क्या हो जाता है जब कोल्ड कफ होती है तो हम अपने बच्चे को अलग अलग सी डिशेस तो नहीं खिला सकते, जैसे परांठी वगैरह नहीं खिला सकते। तो उस टाइम में मैं प्रेफर करती हूँ सिंपल हो लेकिन उसकी पसंदीदा हो, और उसको चोको जैम विद ब्रेड खाना बहुत पसंद है, तो मैं इन दिनों में ब्रेड से परहेज़ नहीं करती। वैसे मैं ब्रेड को इतना अच्छा नहीं मानती, लेकिन जब मुझे पता है कि ये चीज़ मेरी हेल्प करेगी तो उस दौरान मैं उस चीज़ की हेल्प ले लेती हूँ। तो मैं जब मेरी बच्ची बीमार होती है तो ब्रेड को मैं रिपीट कर लेती हूँ ब्रेकफास्ट में, क्योंकि बच्चा जब सुबह ही खुश हो गया तो पूरा दिन वो खुश ही रहेगा। नेक्स्ट बारी आती है लंच की। लंच फ्रेंड्स यहाँ पे आप रख सकते हो चपाती विद एनी वेजिटेबल। अगर आपका बच्चा रिकवर कर रहा है तो वहाँ पे आप उसको सॉलिड वेजिटेबल लाइक कैरेट, पोटैटो की वेजिटेबल या कोई और कॉलीफ्लावर की वेजिटेबल आप उसको ऑफर कर सकते हैं। लेकिन आपको अगर लगता है कि मेरा बच्चा उस तरह से रिकवर नहीं कर पाया है अभी तक, तो आप यहाँ पे उसे अभी तक सॉलिड ना दो, कोई भी लिक्विड दाल दे सकते हो, कड़ी दे सकते हो अपने बच्चे को, जिसमें उसको चपाती जो है वो सॉफ्ट सी करके आप खिला सकते हो। उसको स्वेलो करना, च्यू करना वो इजी रहेगा। डिनर की बारी, डिनर में बात करें तो यहाँ पे आप उसको टमाटो प्लस बीटरूट का सूप दे सकते हो। इस कंडीशन में आके उसके लिए न्यूट्रिएंट्स जो बहुत ज़रूरी होते हैं, वहाँ पे टमाटो और बीटरूट का सूप जो है वो सारे न्यूट्रिएंट्स आपके बच्चे को देगा, और ये जो सूप होता है वो टेस्ट में भी काफ़ी अच्छा होता है और आपका बच्चा आराम से उसे पी सकता है।
नेक्स्ट फ्रेंड्स आती है बारी अब थर्सडे की। अब बच्चा थोड़ा सा रिकवर कर जाता है तो हम उसे थोड़ा सा खाना जो है वो सॉलिड फॉर्म में दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप ब्रेकफास्ट में उसको डोसा दे सकते हो। डोसा कोई भी हो सकता है जो उसको पसंद हो, रागी का डोसा हो सकता है, सूजी का डोसा हो सकता है, दाल का डोसा हो सकता है, जैसा आपके बच्चे को पसंद हो। लंच में यहाँ पे आप उसको दलिया विद वेजिटेबल ऑफर कर सकते हो। मिक्स वेज डाल के दलिया बना के दे सकते हो अगर आपके बच्चे को पसंद है। नहीं तो सिंपल दलिया भी दे सकते हो जैसे उसको अच्छे से पसंद है। यहाँ पे इतना न्यूट्रिएंट्स के पीछे भी मत भागिए, थोड़ा सा उसके टेस्ट को भी देखिए। जैसे उसको जो चीज़ पसंद है उसे दीजिए, लेकिन उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट ये रखें कि हर खाने में लहसुन अदरक को डालते रहें। अब बारी आती है डिनर की। डिनर में आप उसको चपाती विद पोटैटो करी दे सकते हो, क्योंकि हर बच्चे को आलू बहुत पसंद होते हैं। लेकिन वहाँ पे भी उसको इस ढंग से बनाएं, इस तरह से उसका डिनर प्लान करें और डिनर तैयार करें कि वो रातों रात हील करे और उसकी जो कंजेशन है वो क्लियर आउट हो। ये आपको मम्मा को देखना है कि आपने उसका खाना कैसे बनाना है जो उसे हील करे, ना कि उसकी बलगम को बढ़ाए। नेक्स्ट फ्राइडे आ गया, हमारा बच्चा और रिकवर कर रहा है, तो इस टाइम पे हम उसको इडली ऑफर कर सकते हैं। इडली दे सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन उसको कैसी पसंद है, ओट्स की पसंद है, दाल की पसंद है, आप वैसी इडली बना सकते हो। लंच में अपने बच्चे को खुश कर दो। कैसे? पिज्ज़ा देके। लेकिन पिज्ज़ा ट्विस्ट, आपको यहाँ पे मैदा यूज़ नहीं करना है, आपको और कोई अनाज यूज़ करना है। सूजी यूज़ कर सकते हो, दाल यूज़ कर सकते हो, बेसन यूज़ कर सकते हो। इन चीज़ों को बेस बना के उसमें वेजिटेबल्स ऐड के बच्चे को खिला सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि ऐसी कोई चीज़ शामिल नहीं करनी है जिससे उसकी बलगम इंक्रीज हो, लाइक एज चीज़। ऐसी चीज़ों को आपने यहाँ पे अवॉइड करना है। नेक्स्ट बारी आती है उसकी डिनर की। डिनर अपने कंट्रोल में रखें, ऐसी चीज़ खिलाएं जो आपकी हेल्प करे। तो आप यहाँ पे डिनर में उसे मूंग दाल विद चपाती दे सकते हैं। बच्चों का ये जो चीज़ें होती हैं, मूंग दाल चपाती हो गई, लहसुन अदरक हो गया, या मैंने जैसे आपकी पिज़्ज़ा की बात की, कौन सा पिज़्ज़ा खिलाना है, इन सारी चीज़ों का बच्चों को पहले से यूज टू करके रखें ताकि बीमारी के दौरान आपको ज़्यादा होच पोच ना हो। नेक्स्ट सैटरडे पे जो मैंने हरिथ्वी के लिए यूज़ किया था वो मैंने सिंपल प्लेन मिल्क नहीं, मसाला मिल्क, उसमें मैंने उसको रस डाल के उसके साथ दे दिया था जो हरिथ्वी को पसंद है। आप यहाँ पे कुछ भी रख सकते हो, ब्रेड रिपीट कर सकते हो, डोसा, इडली, आप कोई भी चीज़ रिपीट कर सकते हो। नेक्स्ट सूजी पास्ता। लंच में पास्ता, बच्चा वैसे ही खुश, मैदे का पास्ता नहीं लेना है, सूजी का पास्ता लें, उसे टमाटो सूप में या बीटरूट सूप में बनाएं। सूप भी गया, बच्चे ने पास्ता भी खा लिया, वो खुश है कि मैं पास्ता खा रहा हूँ, मम्मा खुश है कि मैं सूप खिला रही हूँ। नेक्स्ट बारी आती है फ्रेंड्स डिनर की। डिनर फिर अपने कंट्रोल में ले आओ, अपनी हेल्प करने वाला डिनर दो। जैसे ओट्स वेजिटेबल मिक्स करके ओट्स की खिचड़ी दे सकते हो बच्चे को, आपका काम भी निकल जाएगा और बच्चों को ओट्स तो वैसे ही बहुत पसंद होते हैं, तो वहाँ पे भी आपका जो कन्फ्यूज़न है, आपकी टेंशन है, वो दूर हो गई। नेक्स्ट आता है संडे। होप हम कर सकते हैं, कोशिश कर चुके हैं, उसका फल हमें मिलेगा। हमारा बच्चा इतने दिनों तक बहुत हद तक रिकवर कर जाता है अगर हम डाइट अच्छी दे रहे हैं और हम उसे बनाने का तरीका हमारा सही है। तो हमारे बच्चों का जो संडे है वो फंडे बन सकता है। इसमें आप ब्रेकफास्ट उनकी मर्जी का रख सकते हो, उनके अकॉर्डिंग दे सकते हो जो उन्हें पसंद है। अगर वो नॉन वेज खाते हैं वैसा दे सकते हो, एग दे सकते हो, ब्रेड दे सकते हो, सैंडविच दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो। लंच में फिर से आप पास्ता, डोसा, इडली, ऐसा कुछ भी दे सकते हो, लेकिन ट्विस्ट के साथ दें, बच्चों को भी खुश रखें और अपना चालाकी, अपनी चतुराई यूज़ कर सके कि अपना काम भी आप इसमें निकाल सकते हैं। डिनर में यहाँ पे मैंने हरिथ्वी के साथ यूज़ किया था चपाती प्लस पोटैटो करी, जो उसकी भी फेवरेट है और मुझे ऐसा लगता है कि उसको मैं इस तरीके से बनाती हूँ कि वो मेरे लिए बहुत हेल्पफुल होती है, जिसकी मैं रेसिपी आने वाली वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, ये तो सारी बात थी बच्चों के मेन मील के बारे में। अब झटपट से बात करते हैं उनके स्नैक्स के बारे में। स्नैक्स हेल्दी होना चाहिए, उसमें ऐसी बाजारू चीज़ें कोई नहीं होनी चाहिए जो आपके बच्चे की बलगम को इंक्रीज़ करें। जो भी चिप्स, कोल्ड ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, इन चीज़ों को अवॉइड करना है। ड्राई फ्रूट्स, रेजिन्स को अपर लेवल पे रखना है। अपने बच्चों को फ़ैन बना दो ड्राई फ्रूट्स का, बादाम, अखरोट, किशमिश, इनका फ़ैन बना दो अपने बच्चों को। जब भी बच्चों को छुटपुट सी भूख लगे, फटाफट उनके हाथ में जो है आप अपने ड्राई फ्रूट्स को थमा दें। आपका काम भी निकलेगा, बच्चा भी खुश रहेगा। ये सारी मेहनत आपको पहले ही करके रखनी है। ये नहीं है कि जब बच्चा बीमार है तभी उसके खाने में गार्लिक डालो, उसको पहले से ही यूज टू करके रखो। नेक्स्ट फ्रूट्स भी स्नैक्स के तौर पे यूज़ कर सकते हो, लेकिन चूज़ी बनो।
इस मौसम में और बच्चों के गले को ध्यान में रखते हुए, उनकी बीमारी को ध्यान में रखते हुए ही फ्रूट चूज़ करो। ये नहीं है कोल्ड कफ हो रखा है तो आप अपने बच्चे को बनाना दिए जा रहे हो, नो, वहाँ पे आपको चूज़ी बनना पड़ेगा। नेक्स्ट, जब भी आप अपने बच्चे को दूध दें, मैं तो एज अ स्नैक 4 o'clock के पास अपने बच्चे को दूध देती हूँ, लेकिन दूध को कभी भी प्लेन ना दो। कई बच्चों के केसेस में देखा गया है, जैसे हरिथ्वी के केस पे मैंने एक्सपीरियंस किया है कि उसे दूध से भी बलगम बनती थी। तो प्लीज़ उन्हें प्लेन मिल्क ना दो, चॉकलेट मिल्क बना सकते हो आप, कौन सा भी मसाला डाल के दूध बना सकते हो, मसाला दूध जिसे हम बोलते हैं, उसको हल्दी वाला दूध भी आप ऑफर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और मेरे जैसी कंफ्यूज रहने वाली मम्मा की बहुत ही हेल्प करेगा। सो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें विद अदर मॉमीज के साथ। थैंक यू, बाय बाय।